अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। तो आज हम यहाँ पे कुछ क्लीनिंग देखेंगे और साथ में ही मज़े-मज़े की रेसिपीज़ देखेंगे। मैं आज सहरी के बाद का आपके साथ रूटीन चेंज करूँगी। तो अभी सहरी का टाइम हो गया है, तो मैं सहरी के बाद तुरंत ही सारा किचन काउंटर टॉप अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। जितने बर्तन हैं सारे अच्छे से वॉश करके रख देती हूँ। क्योंकि रोज़ा छोड़ने के बाद, इफ्तारी के बाद तो इतनी जान नहीं रहती कि सारा अच्छे से वॉश करके लूँ। तो बस जितना हो सकता है उतना कर लेती हूँ, फिर सुबह में अच्छे से सारा वॉश कर लेती हूँ और बर्तन वगैरह क्लीन कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अभी अज़ान नहीं हुई थी, तो ये सारा किचन काउंटर टॉप अच्छे से क्लीन हो गया है और बर्तन भी अच्छे से मेरे वॉश हो गए हैं। अब नमाज़ के बाद मैं दूसरे काम करूँगी। तो नमाज़ पढ़ के थोड़ी-सी बहुत तिलावत करके यहाँ पे मैं बाहर आ गई थी, तो इतना अच्छा व्यू था यहाँ, तो मैं थोड़ी बहुत रिकॉर्ड करके रख दी थी। तो साढ़े 6 बजे बच्चों को उठाना पड़ता है, तो साढ़े 6 तक जितनी तिलावत होती है उतनी मैं कर लेती हूँ और उसके बाद बच्चों को उठा देती हूँ। बच्चे तैयार होंगे तब तक हम यहाँ पे कोई क्लीनिंग कर लेते हैं। तो ये सिंक का एरिया आज मैं क्लीन कर रही थी। इसे रमज़ान से पहले मैंने क्लीन कर ली थी। अब रमज़ान में इसे क्लीन करना हुआ ही नहीं तो हफ़्ते में 1 बार मैं इसे ब्रश से यहाँ पे क्लीन कर लेती हूँ। यहाँ पे एक मैं ब्रश रखी रहती हूँ और बस ब्रश निकाल के इसे साफ़ कर लेती हूँ हफ़्ते में 1 बार और महीने में 1 बार मैं इसे पूरे पाइप को निकाल के बेकिंग सोडे से, वॉशिंग पाउडर से इसे अच्छे से वॉश कर लेती हूँ, तो हमेशा क्लीन रहती है। अगर इस तरीके से हमें ऊपर-ऊपर इसे साफ़ करते रहेंगे तो ये एकदम क्लीन रहती है, ज़्यादा देर नहीं लगता, बस 5 मिनट में ये साफ़ हो जाता है। अगर हम महीनों तक इसे साफ़ ही नहीं करेंगे तो बहुत गंदगी फैलती है इस पाइप में, इस पूरे एरिये में, तो बहुत टाइम लगता है हमें इसे साफ़ करने में। अगर हम डेली रूटीन में इसे साफ़-सफ़ाई रखेंगे तो बस 5 मिनट लगेंगे इसे साफ़-सुथरा करने में। तो बस ये साफ़ हो गई है। अब अभी भी मेरा बेटा तैयार हो रहा था, तो मैं और कोई काम यहाँ पे कर लूँगी। तो कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करती मैं, जब तक बच्चे तैयार हो रहे हैं, तब तक मैं अपने कोई काम कर लेती हूँ, ताकि मुझे भी बाद में थोड़ा-सा टाइम मिल सके। तो यहाँ पे ये जितने भी मैंने किचन के अप्लायंसेस धोकर रखे थे, इसे अपने-अपने जगह पर सेट करके रख दूँगी और बर्तनों को भी वॉश करके रख दी थी, तो बर्तन अच्छे से सूख गए थे, उन्हें भी अपने-अपने जगह पर मैंने रख दी हूँ। अब जो ये बर्तन वाला जाला है, अब ये खाली है, इसे भी धोकर यहाँ पे रख दूँगी। तो यहाँ पे अब इसे मैं रख दूँगी, ये सूखने के बाद इसे मैं अपने जगह पे रख दूँगी। इसका पानी अच्छे से ड्रेन हो गया था, तो इसे मैं अपनी जगह पे रख दूँगी। तो बच्चा जब तक रेडी होते हैं तब तक मेरा यहाँ पे इतना सारा काम हो जाता है। तो साढ़े 6 बजे बच्चों को उठाना पड़ता है और 7 सवा 7 को उन्हें छोड़ने जाना पड़ता है। इसलिए मैं सुबह सोती ही नहीं, क्योंकि पढ़ाई, नमाज़ होने तक तो साढ़े 6 बज ही जाते हैं, तो सोने का मतलब ही नहीं रहता। अब मैं उसे उठा दी थी, तो खुद से तैयार हो रहा था। तब जब तक वो तैयार हो रहा था तब तक मैंने अपने सारे काम निपटा ली हूँ। अब इसे छोड़ने जाऊँगी और छोड़ के आने के बाद फिर मैं दोबारा से अपने घर के कामों में लग जाऊँगी। तो वो ये ना वॉसलिन से अपने शूज़ साफ़ करता है। किसी रील्स में उसने देखा था कि वॉसलिन से अच्छे से शूज़ साफ़ होते हैं। सुनता नहीं है, मैं बोलती हूँ कि दोबारा से ये गंदी हो जाएँगे, लेकिन नहीं, उसे वॉसलिन से ही साफ़ करना रहता है। सारे अप्लायंस हैं शूज़ साफ़ करने के, लेकिन पता नहीं बच्चों में रील्स देखने का इतना शौक पड़ा हुआ है, वो रील्स देख के अपने आप ही सब कुछ सीख जाते हैं। हमसे ज़्यादा स्मार्ट हो गए हैं आजकल के बच्चे। तो यहाँ पे अभी मैं इसे छोड़ के आ गई थी। अब मैं अपने घर के दूसरे कामों में लग जाऊँगी, क्योंकि अभी भी सोने का टाइम नहीं रहता। सवा 7 बजे से छोड़ के आ जाती हूँ और फ़ौरन से मेरे बेटी का टाइमिंग शुरू हो जाता है स्कूल का। उसे साढ़े 7 पौने 8 बजे उठाना पड़ता है, 9 बजे उसकी स्कूल रहती है। तो अब उसे उठाते-उठाते मैं अपने सारे घर के काम कर लेती हूँ, क्योंकि बच्चों ने बहुत सारा सामान फैला रखा रहता है। उन्हें सारे उठाकर अपने-अपने जगह पर रख देती हूँ। थोड़ी बहुत डस्टिंग कर लेती हूँ। ज़्यादा भी मैं डस्टिंग में टाइम नहीं वेस्ट करती रमज़ान में, बस 5 मिनट के लिए मैं हॉल में क्लीनिंग कर लेती हूँ किसी एक एरिया की। क्योंकि बच्चों को उठाते-उठाते ये सारे तो काम होते रहते हैं। ऐसा नहीं कि जाके बैठ ही जाओ उन्हें उठाते-उठाते। तो उठाते वक़्त मैं इतना सारा काम कर लेती हूँ। तो यहाँ पे ये सोफ़ा भी अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। ये तो रोज़ साफ़ करना ही पड़ता है, रमज़ान हो चाहे हम बीमार हो या कोई भी चीज़ हो, हमें साफ-सफाई करनी तो पड़ती है, क्योंकि बच्चे घर में रहते हैं तो गंदिया तो करते रहते हैं, तो टाइम टू टाइम अगर हम साफ करेंगे तो हमें भी आराम मिलेगा। और रमज़ान में अगर घर गंदा रहेगा तो बहुत चिड़चिड़ रहती है, तो जितना जल्दी हो सके मैं अपने घर को साफ करने की कोशिश करती हूँ सुबह ही।
तो यहाँ पे सारा अच्छे से हॉल क्लीन हो गया है और बेटी भी उठ गई है। अब वो बाथरूम में जाग चुकी है ब्रश करने के लिए, तो जब तक वो ब्रश करेगी तब तक मैं उसके लिए चाय और उसका टिफ़िन रेडी करूँगी। तो बस वो अकेली अब रोज़ा नहीं रहती, तो उसकी का एक चाय रहता है, उसी के एक ली का टिफ़िन रहता है। तो टिफ़िन मैं सुबह सहरी के टाइम में उसका बना के रख देती हूँ। जब हमें कुछ बनाती हूँ तो उसके लिए भी कुछ बना के रख देती हूँ। तो अब बस मैं चाय पकने के लिए रख दूँगी और उसका टिफ़िन भी यहाँ पे पैक करके रख दूँगी। तो साथ-साथ में ही इस तरीके से अगर हम काम निपटा लेंगे तो बहुत सुकून मिलता है, पूरा दिन हमारा ही रहता है। अगर हम देर-देर से काम करेंगे ना तो बहुत पूरा दिन काम में ही जाता है और रमज़ान में तो देर तक काम करना मतलब मुश्किल ही है। तो इसलिए मैं फटाक से अपने काम निपटा लेती हूँ। यहाँ पे इसका टिफ़िन मैं बाहर रख दूँगी और फिर वो नहा के आ गई थी तो उसके मैं कपड़े प्रेस करके दे दूँगी उसे। तो नहलाने वाला काम मेरे शौहर ही करते हैं, तो जब तक वो नहा रहे हैं तब तक मैं यहाँ पे उसके कपड़े प्रेस कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं इसके कपड़े आयरन करके रखती हूँ, अब वो खुद से पहन लेगी। तो जब तक वो कपड़े पहनेगी तब तक मैं यहाँ पे और थोड़ी बहुत क्लीनिंग कर लूँगी। तो ये तो रोज़ का ही काम हमारा रहता है, जो बेडशीट वगैरह है अच्छे से बिछाना, साफ-सुथरा करना। तो जब तक वो तैयार होती है तब तक मैं ये भी काम निपटा लेती हूँ। तो अब यहाँ पे ये भी सारा काम हो गया था, अगर मेरे पास टाइम हो तो फिर मैं कपड़े भिगोने वाला काम भी अभी कर लेती हूँ क्योंकि उसके काम बहुत स्लो-स्लो हैं। तो वो कपड़े पहन के उसके अब्बू के साथ थोड़ी देर बातें करती है, बहुत स्लो-स्लो तैयार होती है तो मैं यहाँ पे अपनी काम कर लेती हूँ। तो यहाँ पे अब मैंने कपड़े भी अच्छे से भिगो कर रखती हूँ, उसके जाने के बाद फिर मैं कपड़े धो लेती हूँ। बच्चों के जाने से पहले या तो मैं कपड़े धो लेती हूँ या फिर मैं घर की पूरी क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो आज क्लीनिंग करके मुझे आज फिर मैंने कपड़े धो ली थी। अब वो आ गई थी, उसके बाल सुखाकर मुझे चोटी डालनी रहती है बस। तो अभी इसके मैं चोटी डालूँगी और उसे मैं फिर चाय दूँगी और जब तक वो चाय पिएगी तब तक मैं झाड़ू वगैरह भी लगा दूँगी क्योंकि क्लीनिंग वाला काम तो सारा ख़त्म हो गया है, डस्टिंग का भी काम ख़त्म हो गया है। उसे उठाते-उठाते उसके सारे काम करते-करते तो बस अब झाड़ू लगाना बाकी रहता है। तो उसके जाने से पहले मैं झाड़ू भी लगा देती हूँ, उसके जाने के बाद फिर मैं पोछा लगा के अपने जो कपड़े भिगोई रहती हूँ, सारे कपड़े वॉश कर लेती हूँ। तो अभी 9 बज रहे हैं, फिर 9 बजे तक ये झाड़ू वाला काम भी ख़त्म हो गया है, तो उनको भेज के फिर मैंने पोछा लगा ली थी और उसके बाद कपड़े वॉश कर लिए थे। अब बस कपड़े को सुखाऊँगी, फिर अपने लिए थोड़ा टाइम निकाल लूँगी। अब 10 बजे तक मेरा झाड़ू, पोछा और बर्तन और कपड़ों, ये जो 4 काम हमारे मेन इम्पोर्टेंट है, ये सारे काम मेरे हो गए। इन कामों को हम छोड़ नहीं सकते, सारे रोज़ा हो, चाहे हम बीमार हो, चाहे कोई आना हो, कहीं जाना हो, कुछ भी हो, ये 4 काम कभी हम छोड़ नहीं सकते। तो इसलिए ये 4 काम ही मैं बहुत जल्दी-जल्दी कर लेती हूँ और सुकून से फिर मेरा सारा दिन निकल जाता है। अब यहाँ पे थोड़ा बहुत मैं तैयार हो जाती हूँ सुरमा लगा के और उसके बाद अगर मुझे मूड हो या नींद ना हो तो मैं कुछ तिलावत कर लेती हूँ या फिर मैं कुछ एडिटिंग कर लेती हूँ। या फिर मैं सो जाती हूँ। आज मुझे ना बहुत नींद आ रही थी क्योंकि मैं साढ़े 3 बजे से उठी थी आज, तो इसलिए थोड़ी बहुत नींद आ रही थी। अब मैं थोड़ी देर के लिए सो जाऊँगी और उसके बाद फिर मैं कुरान शरीफ की तिलावत करूँगी उठने के बाद। फिर उठने के बाद फ़ौरन से मैं वज़ू कर ली हूँ। अब मैं कुरान शरीफ की तिलावत करूँगी और थोड़ी बहुत देर के बाद फिर बच्चों को लेने के लिए वापस से मैं बाहर चली जाऊँगी। तो जब हम काम सारे निपटा के तिलावत के लिए बैठते हैं ना, एकदम सुकून से हमारी तिलावत हो जाती है क्योंकि टेंशन नहीं रहती हमारे पीछे कि हमारा काम बाकी है, हमारा कोई और ये क्लीनिंग बाकी है, कुछ भी अगर काम बाकी रहेगा ना तो दिमाग में बस रहता है कि हमारा कुछ काम बाकी है। तो इसलिए मैं सारा अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, फिर उसके बाद ही मैं कुरान शरीफ की तिलावत कर लेती हूँ। तो बच्चों को लाने के बाद फिर मैं यहाँ पे आ गई थी, तो ये मटन मैंने वॉश करके इसका पानी ड्रेन होने के लिए रख दी थी। अब बस मटन में थोड़ा-सा लहसुन, अदरक, हरा धनिया का पेस्ट ऐड करूँगी, थोड़ा-सा नमक और थोड़ा-सा हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और इसमें पानी डाल के इसे कुक होने के लिए एकदम स्लो फ्लेम पर रख दूँगी। तो अब इस मटन को हमें 50 टू 60% ही गलाना है और बाकी का मटन हम मसाले में गलाएँगे। तो अब जब तक ये मटन गलेगा तब तक हम यहाँ पे ज़ोहर की नमाज़ अदा करेंगे, थोड़ी बहुत कुरान शरीफ की तिलावत करेंगे। अगर वक़्त हो तो मैं आधे घंटे के लिए सो जाती हूँ, उसके बाद फिर मैं किचन में आ जाती हूँ।
अब यहाँ पे मैं चॉपिंग वगैरह करके रख दी थी, अब बस ऑनियन को मैं यहाँ पे फ्राई होने के लिए छोड़ दूँगी और एक मसाला बना लूँगी मटन के लिए। यहाँ पे मैं 2 चम्मच सफ़ेद तिल लूँगी, थोड़े से काजू लूँगी और हाफ़ चम्मच हम इसमें खसखस ऐड करेंगे और थोड़ी-सी फुटाने की दाल इसमें ऐड करेंगे, यानी भुना हुआ चना ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी पैन में हम थोड़ा-सा कोकोनट ऑयल डालेंगे और इसे भूनने के लिए छोड़ देंगे। साथ में ही मैंने इसमें लहसुन ऐड कर दी हूँ। अब ये भूनता रहेगा, तब तक यहाँ पे ये प्याज़ भी अच्छे से फ्राई हो गई थी, तो इसे हम निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये कोकोनट भी अच्छे से फ्राई हो गया था, इसे मसाले में निकाल लेंगे और थोड़ा-सा हम इसमें खड़ा लाल मिर्च ऐड करेंगे। बस 2 सेकंड के लिए इसे भून लेंगे और इस मिर्ची को हम इस मसाले में डाल के रख देंगे। अब इस मसाले में मैं थोड़ा-सा जायफ़ल ऐड करूँगी और इस मसाले को ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अब जिस पतीली में मैंने ऑनियन फ्राई की थी, उसी पतीली में मैं थोड़ा-सा प्याज़ शामिल करूँगी। प्याज़ को अच्छे से भुनाई कर लूँगी और उसके बाद टमाटर ऐड करूँगी। टमाटर और प्याज़ के अच्छे से भुनाई होने के बाद हमने जो मसाला भून कर रखे थे, वो मसाला अच्छे से पीस कर हमें इसमें डाल देना है। थोड़ा-सा पानी डाल देना है, अच्छे से भुनाई कर लेना है इस मसाले की। जैसे ही मसालों को अच्छे से भुनाएगी तो कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। इसमें हम जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा-सा गरम मसाला ऐड करेंगे और इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। तो इसमें मैंने मसाले वाली मिर्ची ऐड की हूँ, जो हम साल भर के लिए बना के रखते हैं, वही ये मिर्ची है। अब इसे अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा-सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ा-सा कस्तूरी मेथी हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे और लास्ट में हम इसमें थोड़ा-सा दही ऐड करेंगे। दही को अच्छे से फेंट लीजिए थोड़ा-सा पानी डाल के और उसके बाद मसाले में डाल के मसाले में अच्छे से भून लीजिए दही को। जैसे ही ऑयल सेपरेट होने लगेगा तो इसमें हम मटन ऐड करेंगे और कलीजे को मैंने साइड में रखी थी, मटन के साथ नहीं उबाली थी, तो कलीजे भी डाल दूँगी इसमें और इसे कुक होने के लिए हम इसे स्लो फ्लेम पर रख देंगे। अब ये गरम पानी हम इसमें ऐड करना है, कभी भी मटन में हमें ठंडा पानी ऐड नहीं करना है, गरम पानी ही इसमें ऐड करना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने पका ली हूँ, ग्रेवी अच्छे से कुक हो गई है, तो लास्ट में हम इसमें थोड़ा-सा फ्राई किया हुआ ऑनियन हाथों से क्रश करके डाल देंगे। बस 5 मिनट के लिए इसे अब पकने के लिए छोड़ देंगे। तो 5 मिनट के बाद यहाँ पे ये मटन बन के तैयार है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मटन बहुत ही मज़े की बनी थी। आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। यहाँ पे चावल भी बन के तैयार है और ये पिज़्ज़ा है, ये फ्रोज़न पिज़्ज़ा है। इसमें सारा कुछ है, सब्जियाँ हैं, चीज़ है और एकदम रैपर से इसे रैप किया हुआ है। बस इसे रैप से खोलना है और इसे ओवन में रखना है या फिर तवे पे हमें इसे चीज़ मेल्ट होने तक रखना है। अब असर के बाद मैं यहाँ पे आ गई हूँ, रोटी बनाने के बाद मैं फिर ये पिज़्ज़ा को खोल रही थी। इसे एकदम बहुत इसकी पैकिंग थी, तो इसकी पैकिंग खोल के मैं एक प्लेट पर ऑयल ग्रीस करके इसे प्लेट पे रख दूँगी और मुझे थोड़ा-सा इसमें चिली फ्लेक्स कम लग रहा था, तो चिली फ्लेक्स मैं इसमें थोड़ा-सा डाल दूँगी और इसे तवे पे चीज़ मेल्ट होने तक रख दूँगी। अगर आपके पास ओवन है, तो आप इसे ओवन में रख सकते हैं। तो ये फ्रोज़न पिज़्ज़ा मुझे उतना टेस्ट में ख़ास नहीं लगा जितना हम घर पे ताज़ा-ताज़ा बनाते हैं, तो टेस्ट में उतना अच्छा नहीं था, फिर भी ठीक-ठाक था। पिज़्ज़ा चाहे कैसा भी हो, बच्चों को बहुत पसंद आता है, तो इसे अब मैं मेल्ट होने के लिए रख दूँगी। सिर्फ़ चीज़ मेल्ट होने तक ही हमें इसे रखना है। अब ये चीज़ मेल्ट होगी तब तक हम यहाँ पे झटपट से एक शरबत बना लेते हैं दूध का। तो दूध यहाँ पे मैंने 1 लीटर ली हूँ, उसमें थोड़ा-सा शुगर डाल के शुगर मेल्ट होने के लिए मैंने रख दी थी। अब इसमें मैं रोज़ सिरप ऐड करूँगी, थोड़ा-सा बर्फ़ ऐड करूँगी और साथ में थोड़ा सब्ज़े के बीज इसमें ऐड करूँगी। सब्ज़ी के बीज को मैंने थोड़ी देर के लिए पानी में भीगने के लिए छोड़ दी थी। अब इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और यहाँ पे 1 एप्पल मैंने इसके छिलके निकाल कर श्रेड करके रख दी थी, एप्पल भी इसमें डाल दूँगी। तो यहाँ एप्पल वाला भी हमारा रोज़ सिरप बन के तैयार है। बहुत ही मज़े का लगता है, रमज़ान में तो इस तरीके के बहुत चीज़ें खाने में आ जाती हैं। अब यहाँ पे ये पिज़्ज़ा तैयार है, बस इसे कट करके रख देंगे। यहाँ पे एक ग्रेवी भी बन के तैयार है, इसे गार्निश कर लेंगे हरे धनिये से और इसे सर्व करेंगे। तो आप इसकी फाइनल लुक देख सकते हैं, बहुत ही मज़े की बनती है ये मटन करी। आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। तो उबले हुए अंडे को मैं थोड़ा-सा फ्राई करके इस पे गार्निश कर लूँगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर उबला हुआ अंडा आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये इफ्तारी बन के तैयार है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना। अगर वीडियो थोड़ी-सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक तो ज़रूर से करना और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।